Sehel, Hamad, Director, Officers Academy. And today we have Mr. Umar Farooq, who is from Police Department of Pakistan. And we'll be talking to him about his CSS journey. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Kaise Umar? Alhamdulillah. What about you? I'm great, thank you. Umar, bataiye aapki CSS journey ke baare mein. I'm Rana Umar Farooq from Lahore. I did my electrical engineering back in 2008 from UT Lahore. So it was my passion to go for a CS examination, and police service was always my first option. And my father had a dream that one of his sons should go to the police service. So that is a bit of the background, and I made first attempt, and alhamdulillah, I was able to clear it in the first attempt, and I secured 8th position all over in Pakistan. So that's how I entered the police service of Pakistan. And Umar, you were here for written preparation for your CSS. Yes, I did join a class for 6 months back in 2009. And that was a wonderful experience, and I learned a lot from that. And how was your experience with Hamad sir? Back in 2009 when I joined, I met Sir Hamad the first time in his office. And he guided me about the subjects I had to take for my CSS examination. Because at that time, the guidance that was available to the appearing candidates was not that much and not of good quality as well. So this is the first point I believe any candidate must have, a good quality guidance. If a candidate of CSS goes astray, then this is the first failure point in CSS. This is what my experience is regarding the Central Superior Service Examination. So he gave me a very good guidance according to my professional background, that is engineering, which helped me a lot because I took physics as one of my elective subjects, and I secured very good marks in physics, which gave me a good advantage over other candidates. Achha. So, aap ye bataiye ki interview preparation ke liye kaisa, like aapka confidence level kaisa tha aur kya feel kar rahe the us waqt? Interview mein jab main gaya to of course bada pressure hota hai. और आई वॉज फॉर्चुनेट एनफ दैट माई इंटरव्यू वॉज एट द लास्ट स्टेज ऑफ ऑल द कैंडिडेट्स. जी जी, तो मैंने काफ़ी लोगों से फीडबैक भी ली जो इंटरव्यू दे चुके थे. काफ़ी दोस्त जो हैं वो ऑलरेडी रिटर्न क्लियर कर चुके थे. तो ये मेरी तमाम जो मेरी कैंडिडेट्स हैं उनको भी ये मशवरा होगा कि अगर आपको अगर लक इस तरह फेवर कर देती है कि आप मिडल में या लास्ट में फॉल करते हैं, so you must talk to the candidates who have already appeared in the interview session. उससे आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि पैनल की एप्टीट्यूड क्या है, वो आपके सब्जेक्ट्स के बारे में सवाल पूछ रहे हैं या नहीं पूछ रहे. डेफिनेटली हर बंदे की कुछ ना कुछ बायसेज होती हैं, कुछ उनके एप्टीट्यूड होते हैं. इस तरह जो पैनल में ऑफिसर्स हैं या जो रिस्पेक्टेबल मेंबर्स होते हैं, उनका भी एक खास किस्म का ट्रेंड होता है. मेरा भी एक होगा अगर मैं किसी से कोई इंटरव्यू लूँ, तो उस ट्रेंड को वॉच करने का एक आपको एक जरिया मिल जाता है व्हेन यू टॉक टू दोस कैंडिडेट्स हु हैव ऑलरेडी टेकन द इंटरव्यू. सो आई मस्ट सजेस्ट ऑल द अपीयरिंग कैंडिडेट्स दैट दे मस्ट टॉक टू द दोस इंडिविजुअल्स हु हैव ऑलरेडी अपीयर्ड इन द इंटरव्यू सेशन. और कोई एक पर्टिकुलर टिप जो आप देना चाहें फॉर इंटरव्यू कैंडिडेट्स जो भी प्रिपेयर कर रहे हैं इंटरव्यू के लिए? इसमें आई वुड अगेन रेफर टू माय ओन प्रैक्टिस. जैसा मैंने आपको बताया कि मैंने काफ़ी लोगों से बातचीत की, तो मुझे लगा कि काफ़ी कॉमनैलिटीज हैं मुख्तलिफ क्वेश्चंस में. तो मैंने जब भी मैं किसी अपने कोलीग से बात करता था, तो मैंने एक उनके जो जो वो मुझे सवाल बताते थे वो मैं लिखता जा रहा था कॉपी पर. तो अल्टीमेटली आई नैरोड इट डाउन टू अराउंड 50 क्वेश्चंस जो मैंने खुद अपना एक असेसमेंट की कि ये 50 क्वेश्चंस हैं जो मुझसे पूछे जा सकते हैं. तो आई वेरी क्लियरली रिमेंबर कि जब मेरा इंटरव्यू हुआ और जब मैंने वापस आके वो कॉपी चेक की, तो मुझे उसमें से 33 सवाल पूछे गए थे उस 50 क्वेश्चन में से. तो दिस आई मस्ट सजेस्ट कि जब आपको कोई करे तो आपको एक अपना भी एनालिसिस करना चाहिए कि अगर आपको 10 बंदों से पूछ के 100 सवाल मिलते हैं, तो आपको उसमें से एक एनालिसिस करना चाहिए कि 100 सवालों में से मुझसे कितने सवाल हो सकते हैं और कितने रिपीटेड हैं. जी बिल्कुल. तो उससे बड़ा फायदा होता है कि आप कह रहे हैं एक सॉर्ट ऑफ प्रिपरेशन के साथ इंटरव्यू. आप बताइए कि वो लोग जो CSS करना चाहते हैं और उनका लेवल ऑफ इंग्लिश लेट्स सपोज अच्छा नहीं है या ऐसे इलाकों से ताल्लुक रखते हैं जहाँ स्कूलिंग नहीं है, तो उसके लिए वो क्या कर सकते हैं? ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है. CSS में जहाँ भी आप जैसा भी पेपर दें, अगर बिल्फर्ज इस्लामिया को आप स्किप कर देंगे, अगर आप इस्लामिया उर्दू में दे रहे हैं,
उसके अलावा 11 सब्जेक्ट जो हैं वो आपने उनके इंग्लिश में आपने उनके आंसर्स देने हैं, और somehow a very verbose language और a good English language in the paper attracts the paper checker. अगर मेरे सामने भी एक अच्छा खूबसूरत पेपर आएगा जिसमें बड़ी अच्छी इंग्लिश लिखी होगी तो डेफिनेटली मैं by on at the back of my mind मैं उस पेपर से मुतासर होगा और मैं उसको ज्यादा नंबर दूंगा. तो इसके लिए मैं बड़ी सिंपल स्ट्रेटेजी कैंडिडेट्स को सजेस्ट करूंगा. नंबर वन के आपको 10-12 अखबार पढ़ने की जरूरत है. अच्छा, मैंने जो स्ट्रेटेजी अडॉप्ट की, मैंने सिर्फ डॉन चूज किया और सिर्फ मैं डॉन के अलावा कोई अखबार नहीं पढ़ता. उसके बाद आ जाता है कि डॉन में आपने कौन सी खबर पढ़नी है. इतना बड़ा न्यूज़पेपर है, आपके पास इतना टाइम नहीं होता कि आप पूरा अखबार देखें. उसकी मैं मिसाल एक इस तरह दूंगा कि बिलफर्ज एक खबर छपी हुई है डॉन के आज के पेपर में कि लाहौर की इंतजामिया ने स्ट्रे डॉग्स को किल करने का फैसला किया. ये न्यूज़ सीएसएस के अतबार से कोई इतनी न्यूज़ वैल्यू रखनी नहीं है, तो इसको मुझे नहीं पढ़ना चाहिए. लेकिन एक ऐसी खबर आई है कि IMF ने लोन दिया और उसमें ये नीटिंग है, ये वो चीजें हैं जो आपको करंट अफेयर्स में भी आपको इकोनॉमी का सवाल आएगा, आपको करंट अफेयर्स में इकोनॉमी से रिलेटेड आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी आएंगे, आपको पाकिस्तान अफेयर्स में भी पाकिस्तान इकोनॉमी का सवाल आएगा. तो उस एतबार से आपकी न्यूज वैल्यू को जज करना बहुत ज्यादा जरूरी है और उसी को पढ़ा. इससे आपको एक तो करंट अफेयर्स की तैयारी होगी, पाकिस्तान अफेयर्स की तैयारी होगी, आपकी इंग्लिश बेहतर हो जाएगी. और इंग्लिश को बेहतर करने के लिए एक और जो जरिया मैं समझता हूँ, अगर हो सके तो GRE लिस्ट अगर आप याद कर लें जो कि मैंने की, तो उसके बाद इंग्लिश वाज ऑन द टिप्स ऑफ माय फिंगर्स. अच्छा, वंडरफुल. कि आपके ख्याल में हमाद साहब के साथ अगर लोग एसोसिएट करते हैं फॉर सीएसएस प्रिपरेशन ऑफिसर्स एकेडमी में, तो क्या ऐसे डिस्टिंग्विशिंग फीचर्स हैं जो कि उनको बाकी जगहों से पे नहीं मिल सकते? बिल्कुल, इसमें मैं ये कहूँगा कि सीएसएस में जो कैंडिडेट्स मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ी गलती स्टार्ट में ही कर लेते हैं कि वो एक सब्जेक्ट के लिए 10-12 किताबें चूज कर लें, विच इज ह्यूमनली नॉट पॉसिबल. अगर आप 12 सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो 12 सब्जेक्ट्स के अगर आप 10-10 किताबें, तो 120 किताबें 7-8-10 महीने में या इवन एक साल में भी पढ़ना और उनको फिर पेपर वाले दिन एक दिन पहले रिवाइज करना नामुमकिन सी बात. इसमें जो ऑफिसर्स अकेडमी का मैंने एटीट्यूड एडवांटेज देखा कि मुझे यहाँ पर कई ऐसे नोट्स मिल गए जिसने मेरा स्मार्ट वर्क इंक्रीज कर दिया. तो सीएसएस इज अबाउट हार्ड वर्क एंड स्मार्ट वर्क. इसमें जब आपके पास रेलिवेंट नोट्स आ जाए तो यू अडॉप्ट अ वेरी गुड वन लाइनर अप्रोच टू इट. तो इसका मुझे ये बहुत एडवांटेज हुआ कि यहाँ पे जो मुझे सब्जेक्ट स्पेसिफिक नोट्स, स्पेशली सोशियोलॉजी, जर्नलिज्म और पाकिस्तान अफेयर से रिलेटेड जो मुझे नोट्स मिले, उससे मेरा जो टाइम ज़ाया होना था खुद से एक लार्जर कोर्स को स्टडी करके उसको स्केल डाउन करने का, वो काफ़ी ज़्यादा बच गया. चले, दैट्स आई थिंक लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन जो लोगों को जो कि सीख रहे हैं अभी पढ़ाई कर रहे हैं सीएसएस के लिए, उनको बहुत यूजफुल बातें बताई उमर ने. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू.